क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा भी शहर है जो अपनी इच्छा अनुसार जब चाहे तब बारिश कर सकती है। इस शहर का नाम है दुबई। वैसे तो दुबई के पास लाखों लीटर पानी है, लेकिन समुद्र का खारा पानी है जिसे पीने का पानी बनाने में काफ़ी पैसा खर्च होता है। आखिर इस शहर में पीने का पानी कहाँ से आता है, चलो जानते हैं। तो दोस्तों, दुबई रेगिस्तान के एक बंजर ज़मीन पर बसा हुआ है। इस ज़मीन में पानी से ज़्यादा तेल निकलता है, इसलिए पानी यहाँ तेल से भी महंगा है। लेकिन यहाँ दुबई दो तरीक़ों से पानी की कमी को दूर करता है। पहला, समुद्र के पानी साफ करके इस्तेमाल में लेना, और दुबई का 80% पानी इसी तकनीक से आता है। दूसरा, दुबई बादलों पर प्लेन की मदद से सिल्वर आयोडाइड नामक केमिकल डालता है, जो बादलों से ज़बरदस्ती बारिश करवाता है, जिसका स्टोर करके पीने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वीडियो पसंद आई तो सब्सक्राइब